यत्किंच जगत्यां जगत् तेन त्यक्तेन भुञ्जिथः मा गृधा कस्य स्वेद्धनम् स्वीधनम् न त्वहं कामये राज्यम् न स्वर्गं न पुनर्भवम् कामये दुःखतप्ता प्राणिनाम् आर्तिनाशनम् कल्याणानां त्वमसि महसा भाजनम् विश्व दूर्यान् लक्ष्मी मथ मलिभृशं देहि देव प्रसीद यद्यत् पापं प्रतिग्रहि जगन्नाथनम् तस्य तन्मे भद्रं भद्रं वितर भगवन् भूयसे मंगला कर्म की गति न्यारी संतो कर्म की गति न्यारी संतो बड़े बड़े नयन दिए मीरगन को बड़े बड़े नयन दिए बड़े बड़े नयन दिए मीर गन को बन बन फिरत उघारी संतो कर्म की गति न्यारी संतो ज्वलवारन दिए बागलन को उज्वलवारन दिए बागलन को कोयल कर दिनकारी संतो कर्म की गति न्यारी
जल निर्मल किनी और दीपन, जल निर्मल किनी समुंदर कर दिनी खारी, संतो समुंदर कर दिनी खारी, संतो कर्म की गति न्यारी। સહુનું સ્વાગત અને સહુને આવકાર. વર્ષ 1999 થી વર્ષ 2016 તેમને દિવંગત થયાના સત્તર વર્ષ અને અમારી સ્મરણ યાત્રા તથા અંજલિ યાત્રાનો આ અતૂટ 70મો ઉપક્રમ. સ્વર્ગસ્થ રામલાલભાઈ પરીખ અમારી સંસ્થા ભારતીય સમુદાય શિક્ષણ સંઘના સ્થાપક પ્રમુખ, પણ એ વ્યક્તિત્વ માત્ર આ ઓળખાણ પૂરતું મર્યાદિત નથી. ગાંધી વિચારના પ્રખર પુરસ્કર્તા, પ્રવક્તા અને પ્રચારક સ્વર્ગસ્થ રામલાલભાઈએ પોતાનું જીવન શિક્ષણ ક્ષેત્રને સમર્પિત કર્યું અને પૂજ્ય ગાંધીજી દ્વારા સ્થાપિત ગુજરાત વિદ્યાપીઠમાં ધૂણી દખાવીને તેઓ બેઠા. ગાંધી વિચાર પ્રેરિત શિક્ષણ અને તેના બદલાતા આયામો થકી સમાજને સતત ઘડ્યા કરવાનું કામ એમણે આજીવન કર્યું. અમે પ્રતિવર્ષ તેમના પુણ્ય સ્મરણમાં આ સ્મૃતિ વ્યાખ્યાન આયોજીએ છીએ અને આપ સૌ જાણો છો તેમ દેશ અને વિશ્વમાં પોતપોતાના કાર્યક્ષેત્રમાં મહત્વનું પ્રદાન કરનારા મહાનુભાવો આ સ્મૃતિ વ્યાખ્યાન અહીં આપી ચૂક્યા છે. અમે તે તમામ વિદ્વાનો અને સમાજસેવીઓના આ જીવન ઋણી છીએ. આ દીદીપ્યમાન વ્યાખ્યાન શૃંખલાની આગલી કડી તે આજનું વ્યાખ્યાન. 1953માં જન્મેલા આદરણીય પવનકુમાર વર્માજી મૂળ ઇતિહાસ અને કાયદાના વિદ્યાર્થી, સન 1976માં ભારતીય વિદેશ સેવામાં જોડાયા. આ સેવાના ભાગરૂપે અમેરિકા, રશિયા સહિત ઘણા દેશોમાં તેમને જવાનું થયું. સંયુક્ત રાષ્ટ્રસંઘ માટેના પરમેનન્ટ મિશનમાં રહ્યા. સાયપ્રસમાં આપણા દેશના હાઈ કમિશનર તરીકે સેવાઓ આપી. ભૂતાન ખાતે આપણા દેશના એલચી રહ્યા. લંડન સ્થિત નહેરુ સેન્ટરના નિયામક તરીકે જવાબદારી નિભાવી અને અન્ય ઘણી આંતરરાષ્ટ્રીય કક્ષાએ સેવાઓ આપી. ભારતના રાષ્ટ્રપતિના પ્રેસ સેક્રેટરી તરીકે, ઇન્ડિયન કાઉન્સિલ ફોર કલ્ચરલ રિલેશન્સના ડિરેક્ટર જનરલ તરીકે તેમજ અન્ય નાનાવિધ પ્રકારે ઉચ્ચ સ્તરે દેશની સેવા કરી. વર્ષ 2012માં આપે સ્વૈચ્છિક સેવાનિવૃત્તિ લીધી. પણ આપનો મૂળ મહિલો તો લેખન અધ્યયનનો. 1989માં ગાલિબ ધ મેન ધ ટાઈમ્સ લખી અને ત્યાર પછી અત્યાર સુધીમાં 20થી વધુ પુસ્તકોનું સર્જન કર્યું. બીઈંગ ઇન્ડિયન, ધ ટ્રુથ એબાઉટ વાય ધ 21st સેન્ચુરી વિલ બી ઇન્ડિયાઝ, બિકમિંગ ઇન્ડિયન, ધ અનફિનિશ્ડ રિવોલ્યુશન ઓફ કલ્ચર એન્ડ આઇડેન્ટિટી, ધ ગ્રેટ ઇન્ડિયન મિડલ ક્લાસ, ધ ન્યૂ ઇન્ડિયન મિડલ ક્લાસ, ચાણક્યસ ન્યૂ મેનિફેસ્ટો ટુ રિઝોલ્વ ધ ક્રાઇસિસ વિધ ઇન ઇન્ડિયા જેવી ઘણી જાણીતી અને લોકપ્રિય નીવડેલી કૃતિઓનું લેખન કાર્ય કર્યું. ઉપરાંત ખ્યાતનામ કવિ
गुलजार के जेमनी साथे तेमनी मैत्री दशकों जूनी छे तेमना कविता संग्रहों अंग्रेजी में भाषांतर आपे कर्यु। आदरणीय कैफी आजमी तथा माननीय अटल बिहारी वाजपेयी जी नी कविताओनु पण अंग्रेजी में आपे भाषांतर कर्यु। देशना जाणीता लिटरेचर फेस्टिवल में आपनी घणी नियमित हाजरी अने रोचक रजूआत फेस्टिवल में कायम चेतन लावी दे छे ते जाणीती वात छे। यूनिवर्सिटी ऑफ इंडियाना पोलिस तरफ थी आपने मानद डॉक्टरेट नी पदवी एनायत थई छे। हिज मेजेस्टी भूतानना राजा तरफ थी आपने भूतान देशनु सर्वोच्च नागरिक सम्मान ड्रुक थुक्सी एवॉर्ड प्राप्त थयु छे। आप जाहिर जीवन में पण सक्रिय प्रदान आपी रह्या छो। देशना महत्वना प्रश्नों पर आपना विचारों सकारात्मक अने तार्किक होय छे। आप राज्यसभाना सभ्य रही चुक्या छो। हाल में आप जनता दल युनाइटेड ना नेशनल जनरल सेक्रेटरी तथा राष्ट्रीय प्रवक्ता तरीके जवाबदारी निभावी रह्या छो। आजे आप बिकमिंग इंडिया बिकमिंग इंडियन इन ग्लोबलाइजिंग वर्ल्ड विषय पर आ स्मृति व्याख्यान आपवा अमारा आमंत्रण ने मान आपी अहीं आव्या छो। हूँ भारतीय समुदाय शिक्षण संघ वती तेमज समग्र सभा वती आदरणीय पवन कुमार वर्मा जी नुं स्वागत करूँ छूं, आवकारूँ छूं। मुरब्बी अलग साहेबनी ओळखाण अमदावादने आपवानी न होय। एक आला दरजाना अर्थशास्त्री तथा शिक्षण शास्त्री भारत सरकारना भूतपूर्व मंत्री અને આંતરરાષ્ટ્રીય ખ્યાતિને વરેલ અલગ સાહેબ અમદાવાદી છે તેનું આપણને ગૌરવ છે। કંઈ કેટલીય સંસ્થાના સંચાલક મંડળમાં તેમનું માર્ગદર્શન હોય છે અને જાહેર જીવનમાં તેમના મતનું વજૂદ હોય છે। અમારી સંસ્થાના ગવર્નિંગ કાઉન્સિલના તેઓ સભ્ય છે। હું ભારતીય શિક્ષણ સમુદાય સંઘ વતી તેમજ આ સભા વતી આપને આજની સભાના પ્રમુખ તરીકે આવકારતા આનંદ અનુભવું છું। हूँ संस्थाना चेयरमैन श्री पीजे दिवेटिया साहेब ने विनंती करीश के श्री पवन कुमार वर्मा जी नो स्मृति चिन्ह साथे स्वागत करे। दिवेटिया साहेब હવે હું સંસ્થાના ટ્રસ્ટી ડૉક્ટર મંદાબેન ને વિનંતી કરીશ કે અલગ સાહેબનું સ્મૃતિ ચિહ્નથી સ્વાગત કરે। હવે હું ડૉક્ટર મંદાબેન પરીખને સ્વાગત પ્રવચન કરવા વિનંતી કરીશ। આજ કે મુખ્ય અતિથિ પવન વર્માજી, સમારંભ કે પ્રમુખ ડૉક્ટર અલગ સાહેબ, હમારી ભારતીય સમુદાય શિક્ષા સંઘ કે પ્રમુખ દિવેટિયા સાહેબ ઓર યહાં ઉપસ્થિત અતિથિગણ ઓર મિત્રો, 2000 કી સાલ સે શરૂ હુઈ इस व्याख्यान श्रृंखला के 17वें स्मृति व्याख्यान में आप सबका स्वागत करते हुए मैं बहुत हर्ष का अनुभव कर रही हूँ। स्वर्गीय रामलाल भाई, जिनकी स्मृति में यह व्याख्यान श्रृंखला शुरू की गई है, उनके जीवन का एक बहुत बड़ा मकसद, एक बहुत बड़ी धुन, वो पूरे समाज तक शिक्षा को पहुँचाना और समाज को लर्निंग सोसाइटी में उत्कृष्ट करना ये रहा था। पूरा जीवन उन्होंने इसी उम्मीद और इसी ध्येय के लेके काम किया और इसी ध्येय की पूर्ति के लिए उन्होंने भारतीय समुदाय शिक्षण संघ की 1982 में स्थापना की। पिछले 34 सालों में कई कार्यक्रमों से हमने समाज तक शिक्षा को विभिन्न स्वरूप में पहुंचाने का प्रयास किया है। रामलाल भाई का दर्शन था कि जो रूढ़िगत शिक्षा से बहुत अलग था। वो कहते थे कि शिक्षा की वर्तमान व्यवस्था संवादिता के बजाय असंवादिता, असमानता की ओर ले जा रही है
औपचारिक और अनौपचारिक शिक्षाओं के बीच की भेद रेखा जब तक दूर नहीं होगी और समतोल शिक्षा व्यवस्था जब तक खड़ी नहीं होगी, तब तक ये देश के लिए विकास का काम मुश्किल बनेगा। उनका मानना था कि गांधी जी ने जो सत्य और अहिंसा की शोध की शुरुआत की है, उसी प्रक्रिया को शिक्षा के माध्यम से हमें आगे बढ़ाना है और शिक्षा के हर स्तर पे सत्य और अहिंसा की शोध प्रक्रिया प्रस्थापित हो उसका प्रयास करना है। उन्होंने कई नए प्रयोग समाज के समक्ष रखे और शिक्षा के क्षेत्र में काफ़ी काम किया। शिक्षा एक ही उनका क्षेत्र नहीं था, जैसे कि मयंक भाई ने बताया, उन्होंने बहुत क्षेत्रों में काम किया है और इसी मल्टीफेसेटेड पर्सनालिटी के संदर्भ में हमने जो 16 व्याख्यान किए वो सभी रामलाल भाई की बहुमुखी प्रतिमा के अनुरूप गांधी विचार, शिक्षा, ग्राम विकास, भारत का इतिहास, साहित्य की नागरिक भूमिका, 20वीं सदी की चैलेंजेस और 21वीं सदी की चैलेंजेस और ऐसे बहुत सारे विषयों पर चर्चा हुई। मुझे यह कहते हुए बहुत खुशी हो रही है कि इन चर्चाओं ने बहुतों को विचार के लिए प्रेरित किया है। हम तो ये समझते हैं कि हमारा काम खेतर में बीज डालना है, आज एक नया बीज लेके पवन जी हमारे बीच में आए हैं। उनकी अभ्यासशीलता और विद्वत्ता दोनों प्रभावक है। उन्होंने विषय भी बहुत ही अच्छा चुना है, हम सबको छूने वाला यह विषय है। हम सब के मन में एक कश्मकश है, अर्थ के प्रभाव में सारा विश्व दब रहा है और हम भी दब रहे हैं। दूसरी ओर हमारी संस्कृति, गांधी विचार, मूल्यों का आदर ये भी है और उनका भी सम्मान है, उससे लगाव भी है। सब सोच रहे हैं कि कहाँ पे ये देश और कैसे जाएगा, ये कश्मकश कैसे ख़त्म होगी। पूरी दुनिया में हमारी जो विचारधारा है और उसमें से पैदा हुए गांधी जी की जो विचारधारा है उसकी स्वीकृति बढ़ रही है। सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स के नाम से जो 17 गोल नक्की किए गए हैं वो भी बहुत तथा गांधी विचार के माध्यम से हासिल किए जा सकते हैं। लेकिन एक छोटा बच्चा जैसे अपनी माँ के आंचल को छोड़ते हुए घबराता है, उसी तरह हम भी विकास को छोड़ने से घबराते हैं और इसी वजह से ये कश्मकश बहुत ही मुश्किल बन रही है। पवन जी ने इस विषय पर काफ़ी चिंतन किया है, उन्होंने न केवल चिंतन किया है पर बहुत सारा रिसर्च भी किया है। जैसे कि कहा गया, दो पुस्तकें उनकी प्राप्य है, बिकमिंग इंडियन एंड बीइंग इंडियन बोथ, और दोनों में उन्होंने काफ़ी मेहनत ली है। वो एक अच्छे सर्जक तो है, साथ साथ वो एक अच्छे क्रिटिक भी है और अच्छे कवि भी है। इन तीनों का संगम ये उनके सृजनशीलता में एक नई प्रतिभा का आविष्कार करती है। अलग साहब से मैंने औपचारिक शिक्षा नहीं ली है, फिर भी मैं उनकी विद्यार्थिनी रही हूँ और इसका मुझे बहुत गौरव है, ये मेरा सौभाग्य है। उनका रामलाल भाई से भी नाता रहा था और आर्थिक नीति और आर्थिक विचारधारा की के बारे में काफ़ी उन दोनों के बीच विवाद भी रहता था, लेकिन मैं समझती हूँ कि दोनों का एक दूसरे के प्रति बहुत सम्मान का नाता था। मैं सर आपका भी बहुत दिल से स्वागत करती हूँ। यहाँ पर कई जनमान्य लोग भी हैं, हमारे समुदाय शिक्षण संघ के ट्रस्टी श्री जगदीश भाई यहाँ पे है, हमारे विद्यापीठ के कुलनायक और रजिस्ट्रार और काफ़ी सारे अध्यापकगण यहाँ पे है, प्रकाश भाई है, बहुत सारे शहर के जनमान्य लोग हैं यहाँ पे, उन सबका मैं बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। एक और बात बताना भी चाहती हूँ, ये जो स्मृति चिन्ह दिया गया है, मैं चाहती थी कि वो खुला दिया जाए लेकिन ये थोड़ी भूल हो गई है, लेकिन ये गांधी जी का एक स्केच है और अहमदाबाद के बहुत बड़े शिल्पकार
कांतिभाई पटेल जो गांधी जी की गोद में जिनको खेलने का सौभाग्य भी प्राप्त हुआ था उन्होंने ये स्केच सालों पहले बनाया था। अभी नवजीवन में ही काम करते सुनील भाई को ये स्केच उन्होंने गिफ्ट दिया और सुनील भाई ने हमें गिफ्ट किया जो हम आपको गिफ्ट कर रहे हैं। तो ये इसके ऊपर गांधी जी के खुद के दस्तखत भी है और एक बहुत बढ़िया स्केच है। तो हमने सोचा कि अहमदाबाद में अगर कोई आता है तो उसके लिए सबसे बड़ी भेंट तो यही हो सकती है। मैं कांति भाई का, सुनील भाई का और नवजीवन प्रेस के विवेक भाई का, तीनों का बहुत बहुत आभार प्रदर्शित करती हूँ। अंत में ये विषय के संदर्भ में मैं दो बात रखूंगी। एक, गांधी जी ने हिंदुस्तान का जो सपना देखा है उसका एक कोट है और दूसरा टैगोर ने जो देखा है उसका एक कोट है। ये दोनों हम सब के जीवन से इतने जुड़े हुए हैं, इतने करीब हैं कि उनको इस विषय पे बात करते हुए याद करना वो अयोग्य नहीं होगा। गांधी जी ने इंडिया ऑफ माय ड्रीम्स, मेरे सपनों का भारत, इसमें लिखा है कि आई शैल स्ट्राइव फॉर ए कॉन्स्टिट्यूशन विच विल रिलीज इंडिया फ्रॉम ऑल थ्रोलडॉम्स एंड पेट्रोनेज एंड गिव हर इफ नीड बी द राइट टू सिन, द राइट टू सिन। आई शैल वर्क फॉर एन इंडिया इन विच द पुअरेस्ट शैल फील इट इज़ देयर कंट्री इन हुज मेकिंग दे हैव एन इफेक्टिव वॉइस, एन इंडिया इन विच देर शैल बी नो हाई क्लास एंड लो क्लास ऑफ पीपल, एन इंडिया इन विच ऑल कम्युनिटीज शैल लिव इन परफेक्ट हारमोनी। पर्सनली आई हेट डिस्टिंक्शन बिटवीन फॉरेन एंड इंडिजीनस एंड डिस्टिंक्शन बिटवीन एनी क्लासेस। उन्होंने ये भी कहा है जो पवन जी ने भी अपनी किताब में कोट किया है कि आई डू नॉट वॉन्ट टू स्टे इन ए हाउस विथ ऑल इट्स विंडोज एंड डोर्स शट, आई वॉन्ट ए हाउस विथ ऑल इट्स विंडोज एंड डोर्स ओपन वेयर द कल्चरल ब्रीज ऑफ ऑल लैंड्स एंड नेशंस ब्लो थ्रू माई हाउस बट आई रिफ्यूज टू बी ब्लोन ऑफ माई फीट बाय एनी ऑफ सच ब्रीज। मैं उसके ऊपर कोई टिप्पणी देना नहीं चाहती। टैगोर को भी याद कर लेते हैं और ये भी बहुत फेमस, सभी की जानी हुई कविता है, लेकिन फिर भी यहाँ मैं पढ़ रही हूँ। टैगोर ने कहा था कि मैं मेरे देश को वहाँ पे जागरूक करना चाहूँगा कि वेयर द माइंड इज़ विदाउट फियर एंड द हेड इज़ हेल्ड हाई, वेयर नॉलेज इज़ फ्री, वेयर द वर्ल्ड हैज़ नॉट ब्रोकन अप इनटू फ्रैगमेंट्स बाय नैरो डोमेस्टिक वॉल्स, वेयर वर्ड्स कम आउट फ्रॉम द डेप्थ ऑफ ट्रूथ, वेयर टायरलेस स्ट्राइविंग स्ट्रेचेज इट्स आर्म्स टुवर्ड्स परफेक्शन, वेयर द क्लियर स्ट्रीम ऑफ रीजन हैज़ नॉट लॉस्ट इट्स वे इनटू द ड्रेरी डेजर्ट सैंड ऑफ डेड हैबिट्स, वेयर द माइंड इज लेड फॉरवर्ड बाय दी इनटू ever widening thought and action into that heaven of freedom, my father, let my country awake। मेरे ख्याल से इस प्रस्तावना के साथ फिर से मैं आप सबका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ और पवन जी को रिक्वेस्ट करती हूँ कि वो अपना। आदरणीय दिवातिया साहब, आदरणीय अलग साहब, डॉक्टर मंदाबेन पारिक, यहाँ पर आए हुए सब सम्माननीय और बड़े प्रतिष्ठित श्रोतागण, मुझे आज दिली खुशी है और गौरव भी है कि मैं इंडियन सोसाइटी फॉर कम्युनिटी एजुकेशन
के आमंत्रण पर प्रोफेसर रामलाल पारिख मेमोरियल लेक्चर देने आया हूं। प्रोफेसर पारिख का जो योगदान रहा है शिक्षा के जगत में, उसका उल्लेख किया मंदाबेन जी ने, पर मैं नहीं समझता कि कोई भी शिक्षा के जगत में किसी यूनिवर्सिटी का वाइस चांसलर 40 साल तक रहा। यह अपने आप में गिनेस बुक ऑफ रिकॉर्ड्स होना चाहिए जहां तक मैं समझता। और उस पूरे दौरान कुर्सी का कोई सवाल नहीं होता, पर जिस एकाग्रता और जिस प्रतिबद्धता के साथ, कुछ मूल्यों के साथ उन्होंने अपना जीवन और जीवन कार्य समर्पित किया, ये अपने आप में एक खोती हुई अनुभूति है। आज के जमाने में लोग अगर मेहनत भी करते हैं तो वो एक निष्कर्म काम की भावना से नहीं होता है, और इसलिए वो राज्यसभा के भी सदस्य रहे, यूनिवर्सिटी ग्रांट्स कमीशन के साथ जुड़े रहे, और जो कोशिशें उन्होंने की कि शिक्षा का क्षेत्र केवल कुछ समृद्धवान लोगों के लिए ही न सिकुड़ के रह जाए पर एक मीनिंगफुल चेंज का जरिया बने, उससे मैं प्रभावित था। और जब मुझे यह आमंत्रण मिला, मैंने बड़े खुशी से उसको स्वीकार किया, और मैं आप सबका आभारी हूं कि आज मैं आपके बीच हूं यहां पर। वैसे तो आजकल मैं राजनीति पर ज्यादा बोलता हूं, पर बहुत सालों से कई पुस्तकें लिखी हैं, और 3 दशक से ज्यादा जब मैं भारतीय विदेश सेवा में रहा और अलग अलग राष्ट्रों में सेवा करने का मौका मिला अपने राजदूतावास में, तो मुझे अपने देश की संस्कृति, इतिहास आज की मौजूदा स्थिति पर भी सोचने का वक्त मिला। जब आप देश से थोड़ा दूर चले जाते हैं तो कभी कभी देश की बातें और ज्यादा याद आती हैं, और ये खास सब्जेक्ट, ये मैंने इस पर एक पुस्तक लिखी थी इससे मिलते जुलते सब्जेक्ट पे, वो अंग्रेजी में है, बिकमिंग इंडियन द अनफिनिश्ड रेवोल्यूशन ऑफ कल्चर एंड आइडेंटिटी, और उसका हिंदी अनुवाद है भारतीयता की ओर, संस्कृति और अस्मिता की अधूरी क्रांति। ये पुस्तक मैंने इसलिए लिखी क्योंकि मुझे बोध हुआ, एक आभास हुआ जब मैं बाहर था कि आखिरकार और देशों के लोग दूसरे देशों को का मूल्यांकन कैसे करते हैं, और ये एक विषय, ये एक मुद्दा खास तौर से प्रासंगिक है उन देशों के लिए जो उपनिवेशवाद के शिकार हुए, हु हैव बीन द विक्टिम्स ऑफ कॉलोनियलिज्म। क्योंकि मेरा यह मानना है कि आप एक मिनट के लिए नजर अपनी दौड़ाइए 5000 साल पुरानी सभ्यता और संस्कृति, जो प्राचीनता, जिसमें प्राचीनता थी, एक निरंतरता थी, एक विविधता है, एक मैं समझता हूं सांस्कृतिक क्षेत्र में श्रेष्ठता थी, व्हाट इज कॉल्ड कल्चरल रिफाइनमेंट, और संस्कृतियों को सम्मिलित करने की शक्ति, एक ऐसा सांस्कृतिक हमारी विरासत है। आप कल्पना कीजिए कि ईसा मसीह के जन्म के 600 साल पहले जब दुनिया के कई हिस्सों में लोग पेड़ों से अभी तक जमीन पर उतरे नहीं थे, इस देश में, इस मिट्टी में
भरत ने नाट्य शास्त्र लिखी। और नाट्य शास्त्र कोई कंपेंडियम नहीं है आर्ट्स पर, नाट्य शास्त्र के 6000 संस्कृत में श्लोक एक मेडिटेशन है ऑन व्हाट कॉन्स्टिट्यूट्स द एस्थेटिक एक्सपीरियंस रस। तो ऐसी पुस्तक का लिखना उस समय, मैं सिर्फ इसलिए इसको चिन्हित कर रहा हूं, इसलिए नहीं कि कोई अहंकार हो कि हम सबसे ही श्रेष्ठ हैं, पर एक ऐसी परंपरा है हमारी विरासत में, आपकी में भी मेरी में भी, और कोई ऐसा क्षेत्र नहीं था जहां भारतीय संस्कृति ने मौलिक सोच न दिखाई हो। मैं हमेशा कहता हूं कि चाहे आज जो भी हालात हो, हमारी संस्कृति की पहचान थी मौलिक सोच, द पावर ऑफ ओरिजिनल थॉट। आप किसी भी क्षेत्र में देख लीजिए, चाहे वो दार्शनिक हो, उपनिषद्स को ले लीजिए। आजकल मैं एक नई पुस्तक लिख रहा हूं आदि शंकराचार्य पे, द शेयर ऑडेसिटी ऑफ थॉट। अभी अभी मैं श्रृंगेरी मठ से लौटा हूं, पर एक ऐसी सोच और उसका विश्लेषण, तो दार्शनिक फील्ड हो, म्यूजिक हो, नृत्य संगीत, राजनीतिक अर्थशास्त्र, कौन सा क्षेत्र लीजिएगा आप, नालंदा, द हार्वर्ड ऑफ एशिया, जब भी मैं वहां जाता हूं, कुछ देर अकेले बैठता हूं सिर्फ इसको वाइब्रेशंस लेने के लिए कि 600 साल तक वहां पर एक ऐसा विश्वविद्यालय था जहां स्टूडेंट्स जापान से लेकर के वेस्ट एशिया से आते थे। लोग कहते हैं कि जब 12वीं सदी में बख्तियार खिलजी ने वहां उसको ध्वस्त किया तो लाइब्रेरी ही उसकी 6-7 महीनों तक जलती रही। सो दैट वॉज द रिपोजिटरी। और अब एलोरा चले जाइए, एक पूरा पहाड़ ऊपर से नीचे कंस्ट्रक्ट करा गया है एक्सकवेशन से, 200 टन्स ऑफ स्टोन एक्सकवेटेड टू क्रिएट अ टेंपल टू प्रिसाइज ज्योमेट्रिकल एक्यूरेसी। ये हुआ है हमारे यहां ही हुआ है। और एक संस्कृति ऐसी रही, बाद में एक गंगा जमुनी संस्कृति बनी जिसने दोनों ही संस्कृतों को, मैं समझता हूं, एनरिच किया। गांधी जी का भी उसी मौलिक सोच से रिश्ता है। मैं जरा सा इसमें शुरुआत में बोलना चाहता हूं कि इस सब्जेक्ट पर, इस विषय पर बोलने के पहले एक बार हमको पीछे मुड़ के तो देखना होगा कि आखिरकार से हम कहां से गुजरे हैं। गांधी जी की सोच ऐसी कि अहिंसा के द्वारा दुनिया के सबसे समृद्ध देश को हम हरा सकते हैं, और इस सोच को कार्यान्वित करना, ये अपने आप में मौलिक सोच है। तो इस संस्कृति के अगर हम, वी आर लेगेसीज ऑफ दैट कल्चर, तो एक बार तो सोचना पड़ेगा कि जब उपनिवेशवाद आता है, व्हेन कॉलोनियलिज्म कम्स, तो क्या होता है, उसको समझना पड़ेगा। क्योंकि इस वक्त हमारा देश जूझ रहा है दो चीजों से। एक तो ये मेरा मानना है कि हम उपनिवेशवाद के सांस्कृतिक क्षेत्र में जो उसके परिणाम हैं उससे अब तक पूरी तरह उभरे नहीं है, और साथ साथ एक भूमंडलीकरण का भी दौर चल रहा है। तो ध्यान देने की बात है, इसको आप लोग अपने आप भी सोचिएगा। उपनिवेशवाद का लक्ष्य आपका शारीरिक नियंत्रण नहीं है,
शारीरिक गुलामी ही नहीं थी, उससे कहीं ज्यादा महत्वपूर्ण लक्ष्य उसका था आपकी मानसिक गुलामी, आपके दिमाग का कॉलोनाइजेशन। और इसलिए, और इसमें उन्होंने कोई परहेज नहीं रखा अपनी बात को रखने में। आपने सभी जानते होंगे कि मकौले ने जो अपने मिनट्स लिखे, इससे साफ तो कोई इस बात को रख ही नहीं सकता। उन्होंने लिखा कि हमें अभी एक ऐसा वर्ग बनाना है जो कि अंग्रेजों और भारत की करोड़ों जनता के बीच संवाद का काम करे। वे लोग रंग और रक्त से हिंदुस्तानी होंगे, लेकिन पसंद, विचार, नैतिकता और ज्ञान के मामले में अंग्रेज होंगे। अब आप खुद ही सोच सकते हैं कि शायद ही किसी औपनिवेशिक शक्ति ने इस स्पष्टता से अपने लक्ष्य को सामने रखा होगा और कहां तक अपनी सारी उम्मीदों से ज्यादा वो सफल हुए, इस बात पर सोचने की जरूरत। और मैं इसलिए कहता हूं कि 1947 में हमें आजादी मिली, ट्राइकलर नीचे आया, तिरंगा ऊपर गया, एक नया अध्याय शुरू हुआ राजनीतिक और आर्थिक क्षेत्र में। पर जो उपनिवेशवाद की सांस्कृतिक विरासत है, उसको मिटाना केवल पॉलिसी से नहीं हो सकता है। एक आत्मचिंतन, एक अंदरूनी ability to examine yourself before a mirror, वो बड़ा जरूरी हो जाता है। और वो मैं समझता हूं जो नए नए देश उपनिवेशवाद से निकल करके बनते हैं, वो आखिर में उसके बारे में सोचते हैं, political and economic freedom, but rarely an analysis of the cultural effects of globalization, where the aim was clearly put by Macaulay to create mirror images of themselves in you. And that introspection is lacking. To mujhe, mera kehne ka matlab ye hai, ki aaj bhi, aap agar soche, to kaun si aisa kshetra hai, bhasha ka kshetra le li. आज भी अंग्रेजी का प्रभुत्व है। आप किसी ट्रेन में सफर कीजिए, किसी से आप अपनी भाषा हिंदी में पूछिए तो वो जवाब देगा आपको अंग्रेजी में कि आप ये ना समझें कि मुझे अंग्रेजी नहीं आती। सच है, आज भी ये हालत है कि हम कहीं ना कहीं अपने ही सांस्कृतिक विरासत को सामने करने में कुछ परहेज या हिचक महसूस करते हैं, क्योंकि हमारी कोशिश है कि हम वो ना हो जो हम हैं, पर हम वो हो जो वो चाहते हैं कि हम हो। और ये है कॉलोनियलिज्म की हेरिटेज। मैं कितने उसमें आपको उदाहरण दे सकता हूं। एक बार मेरे पास, अगर आप इजाजत दें तो कुछ कहानी किस्सों से भी जोड़ूं उसको, बिकॉज दे इलस्ट्रेट द पॉइंट। मैं जब डायरेक्टर था नेहरू सेंटर का लंदन में, तो एक यंग स्टूडेंट मुझसे मिलने आया, वो वहीं पढ़ रहा था यूनाइटेड किंगडम में, और उसने कहा कि सर आपको मैं एक अजीब और गरीब वाक्य सुनाता हूं, कि मैं दिल्ली में था और बड़े साधारण कपड़े पहने, कुछ फटी सी जीन्स कुर्ता पहन के मैं एक अप मार्केट कॉफी हाउस में गया, शायद बैरिस्टा होगा या, तो जब अंदर जा रहा था जो लेडी रिसेप्शन थी उसने उसको रोका कि कहां जा रहे हो, जानते हो कॉफी यहां कितने की मिलती है? तो उसने कहा नहीं, कितने की? उसने कहा 52 रुपए की है एक प्याला कॉफी। तो उसने कहा हाउ मच इज 52? तुरंत उस औरत ने कहा प्लीज वेलकम सर। कि अगर आप अपनी गिनती नहीं जानते हैं तो आपकी एजुकेशन और आपकी बैकग्राउंड ठीक ठाक ही रही होगी। एंड ही वॉज वेलकम्ड।
अच्छा मैंने इसको इसका आभास इसलिए किया कि मैं आई सर्व्ड अब्रॉड और मैंने देखा कि जैसे दिल्ली में पोस्टेड था मैं संडे टाइम्स के कॉरेस्पॉन्डेंट जो चीफ ऑफ ब्यूरो थे मिलने आए मुझसे, वो मुझसे कहने लगे कि पवन मुझे बहुत सी चीजें समझ आती हैं पर मैं जब यहाँ के बड़े बड़े मंत्रियों और अफसरों के ऑफिस में जाता हूँ तो वेटिंग रूम में जो अखबार वगैरह रखे रहते हैं उसमें कभी भी अखबार हिंदी में नहीं होता। आपकी एयरलाइंस में उसने मुझसे कहा, तो एकाएक जब कोई और आपको देख रहा होता है उसने मुझसे कहा कि आपकी एयरलाइंस में मैंने कभी नहीं देखा है कि एक हिंदी अखबार भी रखा हो सामने आपके या जो भी भाषा हो। वो कहते हैं पाकिस्तान में भी अखबार जो है आपको उर्दू में मिल जाएगा पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइंस में पर भारत में नहीं मिलता है। अब ये किसी और का नजरिया है हमारे बारे में और फिर हमारे से सवाल हमको अपने से ये सवाल पूछना है कि ऐसा ये क्यों होता है। तो कहने का मतलब ये है कि उपनिवेशवाद के जो परिणाम हैं उनसे हम अभी तक जूझ रहे हैं, बहुत से मैं आपको उदाहरण दे सकता हूं, एक ही नहीं। और उसी दौर में एक अग्रेसिव भूमंडलीकरण भी चल रहा है। अच्छा भूमंडलीकरण जो है वो अपने आप में बुरा नहीं है, ग्लोबलाइजेशन इज नॉट नेसेसरली अ बैड थिंग, बट इन द एरिया ऑफ कल्चर भूमंडलीकरण का एक मिथक प्रेमिस है, एक मानना है कि कुछ भी कहिए अब दुनिया एक वैश्विक गांव बन गया, इट्स अ ग्लोबल विलेज और यहां हम सब हूबहू एक दूसरे के प्रतिबिंब हैं, एक दूसरे के मिरर इमेजेस होते चले जा रहे हैं। यहां तक तो ठीक है पर कौन किसका इमेज है यह कौन तय करता है? जिनके पास साधन है, जो समृद्ध है, जो चाहे CNN हो, चाहे BBC हो, चाहे मैकडॉनल्ड्स हो, चाहे केंटकी फ्राइड चिकन हो, जिस जो हर तरह से आपकी संस्कृति में तो हस्तक्षेप कर सकते हैं। और मैं नहीं कहता कि ये वन साइडेड ही है। तो उस ग्लोबल विलेज में को हमको इंटरोगेट करने की जरूरत है, प्रश्न पूछने की जरूरत है, एक नहीं कई, क्योंकि हर संस्कृति की एक अपनी यूनिकनेस होती है, एक अक्षुण भिन्नता होती है और वो कहां तक भूमंडलीकरण के दौर में सम्मिलित होती जाती है किसी और की संस्कृति के साथ, इस पर भी सोचना जरूरी है। मैं आपको कितने उदाहरण दे सकता हूं। मैं हंगरी में था तो एक प्रोफेसर मिले मुझसे, एक यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर ही थे, उन्होंने जहां हम खाना खा रहे थे उन्होंने कहा मिस्टर वर्मा ये आप स्क्वायर देख रहे हैं चौराहा, यहां पर 8 रेस्टोरेंट ऐसे होते थे जो कि हंगरी के व्यंजन के अलग अलग रूप यहां पर लोग खा सकते थे और बड़े पॉपुलर थे। अब देखिए जरा मुड़ के, एक एक करके सारे वो रेस्टोरेंट बंद हो गए, उनकी जगह मैकडॉनल्ड्स, केंटकी फ्राइड चिकन जैसे मैंने देखा, पिज्जा हट और बाकी सारी ब्रांड्स आ गई हैं। तो वो वाकई उन्होंने मुझसे, और बड़े विद्वान वाइस चांसलर थे, उन्होंने बहुत काम किया था इतिहास में, एशियाटिक हिस्ट्री पे, उन्होंने मुझसे कहा कि आखिरकार ये कैसे हुआ और हमने क्यों नहीं कभी मुड़ के देखा कि यह बदलाव हो रहा है। ज्यादातर क्या होता है कि जो इसमें सम्मिलित होते चले जाते हैं, इट्स कॉल्ड अ प्रोसेस ऑफ कोऑप्शन, उससे जो उसका विक्टिम है वही अनभिज्ञ रहता है। वो उसका एक ऐसा लहजा होता है कि आप न होते हुए भी किसी और के होते चले जाते हैं और इसलिए उसमें सतर्कता और जागरूकता की जरूरत है। हमारे यहां
जब मैं इस किताब को लिख रहा था, बहुत बच्चों से, युवा लोगों से बात करता था, वैलेंटाइंस डे, जिसकी मैं कोई खिलाफत नहीं करता, पर मैं ऐसी एक बुकशॉप में चला गया और वहां पे वैलेंटाइंस डे कार्ड्स बिक रहे थे, और उन बच्चों से मैंने पूछा कि क्या आप लोग को कुछ मालूम है, हमारे ही संस्कृति में बड़ी रोमांटिक स्टोरीज हैं, आपने क्या सोनी महिवाल का नाम सुना है, क्या आपने बिहारी जो राधा कृष्णा पे लिखते थे, सूरदास ने लिखा है बहुत सुंदर कविताएं, चंडीदास ने लिखा है, लैला मजनू की कहानी है, क्या आप कुछ भी इनसे परिचित हैं? और वो बहुत अच्छे स्कूल के पढ़ने वाले लड़के थे, एंड देयर फेसेस वर ब्लैंक, देयर फेसेस वर ब्लैंक, मतलब के वैलेंटाइंस डे से मुझे परेशानी नहीं है, वैलेंटाइन डेज को अपनाना जब आप अपने ही संस्कृति से अलग होते चले जा रहे हैं, या उससे भी ज्यादा परेशानी की बात, आप उसके बारे में जानते ही नहीं हैं, तब होता है ग्लोबलाइजेशन के दौर में हाउ टू रिमेन बिकमिंग इंडियन। और यह हमारे ही देश की प्रॉब्लम नहीं है, कई जगह हो रहा है, जो समृद्ध देश है वहां हो रहा है। आपको यकीन नहीं होगा, मैं जापान में था, टोक्यो में, और वहां एक टोक्यो फाउंडेशन है, उसके जो अध्यक्ष थे, बातचीत में उन्होंने कहा कि मुझे बड़ी फिक्र हो रही है। मैंने कहा बताइए क्या है, तो उन्होंने कहा कि एक नई चीज शुरू हुई है जो कि हमारी पूरी सभ्यता को खत्म कर सकती है। आप इसको हास्यपद समझेंगे, पर मैं आपको रूबरू बता रहा हूं जो उन्होंने मुझसे कहा। मैंने कहा बताइए सर क्या बात हुई है। उन्होंने कहा हमारे बच्चे अब चॉपस्टिक से खाना खाने में परहेज कर रहे हैं, तो जैपनीज कल्चर विदाउट चॉपस्टिक्स तो हो ही नहीं सकता, वो फास्ट फूड खा रहे हैं। तो मैं भी थोड़ा सा, मैंने भी सोचा कि शायद ये एक तरह का एग्जैजरेशन है, ऐसी तो कोई बात नहीं है। पर रशिया में मैं था, मॉस्को में, वहां के भी एक नामी गिरामी प्रोफेसर है, उन्होंने मुझसे कहा कि जो चीज इस वक्त रशिया में बदल रही है, और ये समृद्ध देश है, हमारे देश में जितनी एलीट है, इस कदर पैसा आ गया है कि वो सारे बच्चे अब या तो यूनाइटेड किंगडम या यूरोप या यूएसए स्कूल से जाना शुरू कर देते हैं। तो उनका यह कहना था कि हमारे रशियन कल्चर की सबसे बड़ी पहचान रशियन भाषा है। और अगर आप वाकई कभी, आप लोग में से कई लोग गए होंगे मॉस्को वगैरह, मतलब शाम में आप बैठिए और 20-25 मिनट के अंदर कोई गिटार ले आता है और गाने शुरू हो जाते हैं, फोक सॉन्ग्स अपनी भाषा में, पुष्किन से लेकर के सारे लोक गीत। तो उन्होंने मुझसे कहा कि अगर ये जो नई पीढ़ी आ रही है और वो एलीट पीढ़ी के बच्चे हैं, आई मीन जेनरेशन के, और वो अपनी भाषा ही नहीं जानेंगे, तो रशियन कल्चर का क्या होगा। तो इस तरह से मैं सिर्फ आपको एक मिसाल दे रहा हूं कि जिस तरह से बदलाव आना शुरू होता है, और उससे ऐसा ही नहीं है कि केवल बदलाव आ रहा है और आप उससे अनभिज्ञ हैं, देयर इज अ म्यूटिलेशन इन्वॉल्व्ड। आप शास्त्रीय संगीत को ले लीजिए या नृत्य को ले लीजिए, आज शास्त्रीय संगीत, मैं नहीं समझता कि दुनिया में कोई कहीं भी शास्त्रीय संगीत की इतनी पुरानी परंपरा है, जो नाद स्वर से शुरू होती है, ध्रुपद, ख्याल, हर राग का अपना मूड, बिना नोटेशंस के बजाना और कभी राग के दायरे से बाहर नहीं जाना, इम्प्रोवाइजेशन इज द की, सुबह की राग, दोपहर की राग, शाम की राग, देर रात की राग, सीजन्स की राग, इतना डेलिकेट लाइक फाइन टेपेस्ट्री। और आप देखेंगे कि जो वेस्टर्नाइज्ड म्यूजिक का प्रभाव हुआ है,
उससे आज बड़े बड़े हमारे जो शास्त्रीय संगीत के उस्ताद हैं, गुरु हैं, विदुषी हैं, वो जो राग का विस्तार है जो कि उसकी जान है, वो तो 5-7 मिनट तक बजाते हैं और एकाएक तबले के साथ फास्ट टेम्पो एंड क्रेसेंडो, तो वी आर रिड्यूसिंग व्हाट इज सच अ फाइन फाइनली एंड डेलिकेटली बैलेंस्ड लेगेसी ऑफ अ कल्चर विच हैज अ लीनियज ऑफ 5000 इयर्स टू द लोएस्ट डिनोमिनेशन ऑफ कल्चर मेयरली बिकॉज ऑफ द टेस्ट ऑफ एन ऑडियंस विच इज इग्नोरेंट अबाउट दैट ट्रेडिशन. आप शास्त्रीय नृत्य की बात ले लीजिए. मैं DGICCR रहा हूं, डायरेक्टर नेहरू सेंटर रहा हूं. इस देश में ऐसी परंपरा के बाद बड़े से बड़े आज नृत्यांगनी को या डांस में जो हस्ती हैं उनके फ्री परफॉर्मेंस के लिए भी 50 कॉल करने पड़ते हैं जिसमें हॉल भर जाए. मेरे कहने का मतलब है कि जो मच्योर सिविलाइजेशन है उनमें एक संतुलन होता है. अब लंदन में हाइड पार्क में पॉप म्यूजिक का परफॉर्मेंस हो, हजारों की तादाद में लोग रहते हैं, पर उसी दिन जब लोग इकट्ठा वहां हो रहे थे, मैंने देखा था कि दोपहर से एक कतार लगी थी एक छोटे से हॉल में वेस्टर्न क्लासिकल म्यूजिक के परफॉर्मेंस के लिए. £20 टिकट, लोग 2:30 बजे से खड़े थे उसमें अंदर जाने के लिए. तो जब एक समाज, एक संस्कृति वो संतुलन खोने लगे, तो कहीं ना कहीं सोचने की जरूरत है. और इसलिए किसी भी आप क्षेत्र में, और ये जो इंटरेक्शन होता है ना, ये अंतर संबंध देशों के बीच, भूमंडलीकरण के दौर में सांस्कृतिक क्षेत्र में ये समान धरातल पे नहीं होता है. इट्स नॉट अ लेवल प्लेइंग फील्ड. इसको हमेशा याद रखिए. यानी मैं उनकी संस्कृति के बारे में सब कुछ मुझे जानना चाहिए, और अगर मैं नहीं जानता हूं तो कहीं ना कहीं मेरे शिक्षा में कोई ना कोई कमी है. आज तक संडे टाइम्स इन लंदन राइट्स गांधी एज घैंडी, GHANDI. वो ब्रिटिश काउंसिल के चीफ, ग्लोबल चीफ हिंदुस्तान आते हैं, वो एक डिनर करते हैं. उनका ऑफिस बहुत ही केयरफुली प्रिपेयर्ड लिस्ट ऑफ द बेस्ट नेम्स इन आर्ट एंड कल्चर बुलाता है. उस्ताद अमजद अली खां आते हैं. मैं DGICCR हूं, मैं औरों को भी और उस्ताद अमजद अली खां को उनसे मिलाता हूं, और वो पूछते हैं, सो व्हाट डू यू डू. यानी मैं बॉब डिलन से पूछूं कि आप करते क्या है. इस समान धरातल पे है ही नहीं इंटरेक्शन, उसमें एक एसिमेट्री है, और उससे भी हम अभिज्ञ हो जाते हैं. हम समझते हैं कि ये शायद ऐसा ही होना चाहिए, पर सवाल ये उठता है कि क्यों ऐसा होना चाहिए. क्योंकि कहीं ना कहीं हम इस दौर में अपनी सांस्कृतिक जड़ों से हट रहे हैं. और मैं आपसे, आप ये ना समझें कि मैं सिर्फ एक ड्रामेटिक इफेक्ट के लिए आपसे ये बातें कर रहा हूं. यही लेक्चर मैं बिना किसी एग्जाम्पल्स या एनेक्डोट्स के दे सकता था, प्योरली ऑन इट्स थियोरेटिकल कंस्ट्रक्ट. बट आई वॉन्ट टू इलस्ट्रेट फॉर यू. वन ऑफ द बेस्ट स्कूल्स इन दिल्ली के बच्चों को, ये अलग स्कूल है, मैंने एक उनके साथ बैठा, मैंने कहा कि जो हमारा राष्ट्रगान है, नेशनल एंथम, उसका लाइन बाय लाइन मुझे मायने समझा दो. 6 out of 6 फेल्ड. तो कहीं ना कहीं तो पूछना पड़ेगा कि भाई आपको आजादी मिल गई, आप स्वतंत्र हो गए, झंडा हमारा रहे महान, पर कहीं ना कहीं अभी भी आपको इन चीजों के बारे में भी पूरा ज्ञान नहीं है. तो कौन आपसे सवाल पूछेगा. तो मैं अभी हम्पी गया. मंदावेन जी 250 साल से,
वहां विजयनगर एम्पायर था, और अगर आपने हम्पी देखा है तो किस तरह की वहां पर जो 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 कैपिटल सिटी थी, जो एम्पायर था, कृष्णा रिवर से लेके इंडियन ओशन तक 250 साल तक। पर मैं सिर्फ एक बात कहना चाहता हूं, इस पर मेरी कोई आलोचना नहीं है, क्योंकि द डिस्कवरी ऑफ इंडिया जवाहरलाल नेहरू की, उस पूरी 400 पेज की किताब में एक पैराग्राफ है विजयनगर पे, द लास्ट ग्रेट हिंदू किंगडम फॉर 250 years विच फ्लरिश्ड अक्रॉस द होल ऑफ साउथ इंडिया एंड अचीव्ड न्यू हाइट्स ऑफ कल्चरल एफ्लोरेसेंस। तो नेहरू जी वॉज अ वेरी ग्रेट माइंड एंड ही वॉज अबव दिस, बट वॉट इज हैपनिंग टू द न्यू जेनरेशन, वॉट इज हैपनिंग टू करिकुलम, स्कूल्स, वॉट आर दे टीचिंग, वॉट नॉलेज डू दे हैव, वॉट आर देयर चॉइसिस, वॉट प्रायोरिटीज डू दे गिव, वेर इज द एलिमेंट ऑफ सिलेक्टिविटी, दीज आर द क्वेश्चंस वी नीड टू आस्क। और अंत में मैं बस इतना कहना चाहूंगा कि होता क्या है कि अगर हम जागरूक न रहें, चौकन्ने न रहें, तो एक निर्विचार नकलचीपन हमारी जिंदगी में आ जाता है, और वो इतनी पुरानी संस्कृति के लिए उससे ज्यादा मैं समझता हूं कोई बड़ा धब्बा नहीं हो सकता। हम फोटोकॉपी नहीं बन सकते औरों की, क्योंकि हमारी संस्कृति तो, और ये मैं कहता हूं आपसे, कोई अंध परंपरावाद के की प्रेरणा में नहीं कह रहा हूं, कोई अहंकार की प्रेरणा में नहीं कह रहा हूं, कोई ज़ेनोफोबिया नहीं, कोई शोविनिज्म नहीं, पर हम एक फोटोकॉपी नहीं बन सकते, हम एक क्लोन नहीं बन सकते किसी और के, और खास तौर से उन परिस्थितियों में जब हमको ही नहीं मालूम है कि हम ये बन चुके हैं। और आप ताज्जुब करेंगे, बहुत आप लोग में से बहुतों को अनुभव होगा कि अल्टीमेटली पीपल रिस्पेक्ट दोज पीपल हु आर रूटेड इन देयर ओन सिविलाइजेशनल रूट्स। सांस्कृतिक स्वायत्तता वो है जब आपके और उसके बीच में संवाद हो, जब वो समझे कि आप अपने संस्कृति की पहचान है और वो अपनी। That is called a confidence between two confident interlocutors. उनकी फोटोकॉपी बन करके नहीं, उनकी मिरर इमेज बन करके नहीं। ये बहुत इंपॉर्टेंट मैं समझता हूं, एक जो एक कई दफे इस दौर में, अभी हम उपनिवेशवाद के परिणामों से निकले नहीं है, एक अग्रेसिव भूमंडलीकरण चल रहा है, तो एक जो एक विवेकहीन पश्चिमीकरण होता है विदाउट एप्लीकेशन ऑफ माइंड, और आप नहीं नोटिस करते, जो आपसे डील कर रहा है फॉरेनर वो पहले नोटिस करता है। तो इस पर हम सबको सोचना ही पड़ेगा। और इस संदर्भ में गांधी जी का जिक्र बंदा बहन जी ने किया, मैं समझता हूं कि चाहे वो पहनावा हो, चाहे वो शैली हो, गांधी जी अपनी सांस्कृतिक निजता से हमेशा जुड़े रहे। हिंद स्वराज उन अंग्रेजी में भी लिख सकते थे, उन्होंने गुजराती में लिखी। उनका कितनी कहानियां हैं, बहुत सी मैंने स्टडी की थी, कि लॉर्ड माउंटबेटन से मिलने जाते हैं, वो वाइसरॉय हैं, और जैसे एक बार गांधी जी ने कहा था कि ही वॉज ड्रेस्ड फॉर बोथ ऑफ अस, वो तो पूरे अपने रिगेलिया में, और गांधी जी केवल जो धोती पहनते थे, चप्पल पहन करके, एक तस्वीर भी है, समथिंग दैट बॉगल्स योर इमेजिनेशन टू हैव हैड सच लीडरशिप।
which commanded respect out of sheer awe. और वो राष्ट्रपति भवन के सीढ़ियों से चढ़ करके किसी काम से लॉर्ड माउंटबेटन ने उन्हें बुलाया था किसी अर्जेंट मीटिंग के लिए और वहाँ लॉर्ड माउंटबेटन वाइसरॉय और उनका एडीसी और यहाँ गांधी जी आते हैं अंदर और माउंटबेटन बोलना शुरू करते हैं और गांधी जी कहते हैं फिर लिखते हैं इट इज़ माय डे ऑफ साइलेंस मौन व्रत और माउंटबेटन साहब बोलते हैं और गांधी जी कुछ कुछ जवाब किसी एक एनवलप के पीछे देते रहते हैं आजादी मिलती या नहीं मिलती ये एक स्वतंत्र देश की निशानी ऐसा कर देना ही काफी और ऐसे ही जब नागरिक हो जो इस बात को समझें क्योंकि आखिर में एक मसला हमारे सामने बहुत बड़ा है व्हाट टू बोरो एंड व्हाट टू कीप ऐसा नहीं है कि कोई भी संस्कृति फॉसिलाइज्ड रह जाती है बदलती नहीं है इवॉल्व नहीं करती है करती है पर इस प्रोसेस में क्या रखना है और क्या छोड़ना है ये कल्चरल ऑडिट शीट कौन बनाएगा कौन बैलेंस शीट ये बनाएगा और जब तक हम नहीं बनाएंगे और उसको बनाने के लिए सबसे पहले ये जरूरी है कि हम पहले उसके बारे में सोचना तो शुरू करें तो ये बैलेंस शीट का बनना मेरे समझ में बहुत जरूरी है अगर ऐसा नहीं करते हैं तो फिर यह मान के चलिए कि अगर हम सब हूबहू एक दूसरे की ही तरह हैं पूरी दुनिया में एक ग्लोबल विलेज बन गई है मैं आखिर में आपको एक और इंसिडेंट सुना देता हूं समय में हूं अभी एक मेरी मित्र है आईएएस में वह सिर्फ उसका जिक्र इसलिए कर रहा हूं कि सब कुछ इतना जाना पहचाना होते हुए भी इन अ ग्लोबलाइजिंग वर्ल्ड कैसे संस्कृति अपनी भिन्नता कभी खोती नहीं है कल्चर्स आर ओपेक दे आर नॉट इजिली ट्रांसफरेबल कि आप मैं बन जाऊं आप और आप मैं बन जाऊं ये नहीं होता है तो वो पेरिस गई थी उस दिन करवा चौथ था तो उन्होंने दिन भर फास्ट रखा था उपवास और फिर शाम तक भूख लगी थी तो कहीं भी चांद दिख नहीं रहा था तो जिस होटल में वो ठहरी थी उन्होंने कहा कि अगर छत पे चली जाऊं तो शायद चांद दिख जाएगा तो वो बिल्कुल ऊपर छत पे चली गईं जहां पे एंट्री प्रोहिबिटेड थी तो जब उन्होंने दरवाज़ा पुश करके खोला और गई तो एक अलार्म बज गया तो वो छत पे खड़ी हैं और दो तीन मिनट में ही वहाँ फ्रेंच पुलिस आ गई अब देखिए फ्रांस में भी लोग सीएनएन देखते हैं हम भी देखते हैं वो भी मैकडॉनल्ड्स खाते हैं हम भी खाते हैं हमको उनके बारे में पता है उनको हमारे बारे में पता है तो वो पुलिस ने पूछा उनसे कि आप यहाँ क्यों हैं उन्होंने कहा क्योंकि मैं मुझे चांद देखना था उन्होंने कहा क्यों उन्होंने क्यों क्योंकि मैं अपने हस्बैंड के लिए फास्ट रख रही हूं तो उन्होंने कहा उससे चांद से क्या मतलब तो उन्होंने कहा नहीं वो उनकी भलाई के लिए है तो वो कहाँ है वो तो इंडिया में है तो उन्होंने कहा कि अगर वो इंडिया में है तो आप यहां पर फास्ट क्यों रख रही है बोली क्योंकि मुझे उनकी भलाई के लिए रखना है और जब तक मैं चांद न देख लूं मैं खा नहीं सकते एंड में शी वॉज अरेस्टेड बिकॉज जो कुछ समझा रही थी वो उनको कुछ समझ नहीं आ रहा था और हमारी एम्बेसी से कुछ लोगों को जाना पड़ा कोई एक्सप्लेनेशन देना पड़ा एंड शी वॉज रिलीज्ड तो कहने का मतलब ये है कि सब कुछ सब मिलता जुलता होते हुए भी हर संस्कृति की एक अपनी अक्षुण भिन्नता होती है हमें बिना अहंकार के एक बार फिर अपनी विरासत से जुड़ना पड़ेगा
उन मूल्यों से जुड़ना पड़ेगा, कम से कम उसके बारे में फिर से ज्ञान उजागर तो करना पड़ेगा जिसमें हम किसी के फोटोकॉपी ना बने, क्योंकि तभी, और अंत में मैं गालिब के शेर से ख़त्म करता हूँ, तभी हम कह सकेंगे मत पूछ कि क्या हाल है मेरा तेरे पीछे, मत पूछ कि क्या हाल है मेरा तेरे पीछे, तू देख कि क्या रंग है तेरा मेरे आगे। धन्यवाद। बहुत बहुत धन्यवाद वर्मा जी। हमारी सांस्कृतिक निजता से जुड़े रहने की जो बात आपने बताई है, वो शायद इस हॉल में बैठे हुए सभी लोग उसे उसमें उनकी सम्मति जताएंगे। मैं अभी अलग साहब से विनती करता हूं कि वो अपना प्रेसिडेंशियल एड्रेस दें। माननीय एम्बेसडर वर्मा, माननीय दिवेटिया साहब, डॉक्टर मंदा पारिक, जिन्होंने कहा कि वो रिश्ते में मेरी स्टूडेंट है, हालांकि सच में नहीं है। अब इतनी अच्छी स्पीच के बाद जो वर्मा साहब ने दी, अ डिप्लोमैट एंड ऑथर, लेकिन आई थिंक व्हाट वन कैन ओनली से इज दैट अबव ऑल ही इज़ अ वेरी सिविलाइज्ड ह्यूमन बीइंग। और मेरे लिए दिस वाज रियली अ ग्रेट प्लेजर। सर, अब आपकी स्पीच के ऊपर तो मैं कमेंट नहीं कर सकता, क्योंकि अर्थशास्त्री जो मेरे सीनियर थे ML दांतवाला ने एक बार कहा था कि योगिंदर ही इज़ अ कारपेंटर। मेरे माय टीचर लॉरेंस क्लाइन, उनको पहला नोबेल प्राइज इन इकोनोमेट्रिक्स मिला था, सो आई एम अ कारपेंटर, सो आई कांट कमेंट ऑन योर स्पीच। इट्स सच अ ग्रेट स्पीच, आई एम श्योर एवरीबडी हियर एंजॉयड इट एज मच एज आई डिड। थैंक यू, फिर आइएगा अहमदाबाद। मैंने सोचा कि क्योंकि ऑर्गेनाइजर्स ने मेरे लिए 15 मिनट का टाइम रखा है, तो कुछ ना कुछ तो बोलना ही पड़ेगा। और पहली बात तो ये है कि मैं जब यहाँ आया तो सोच रहा, हम लोग नॉर्मली टाई वाई नहीं पहनते सर अहमदाबाद में, और आजकल तो मेरी मिसेज भी दिल्ली में है, तो मुझे ये सूट निकलवा के उसको पहले वो करना पड़ा टाई, बिकॉज ए डिप्लोमैट इज़ कमिंग, सो वी कैन नॉट से कि अहमदाबाद में लोगों को ये भी नहीं पता कि ड्रेस कोड क्या होते हैं। सो नहीं तो मैं भी अपनी वास्कट, जो हमारे वहाँ जगत शेट्स की वास्कट होती थी, वो एक रतन पोल के आगे एक दर्जी है, वो अभी भी बड़ी अच्छी वास्कटें बनाता है, वो पहन के आता। तो मैं कुछ अहमदाबाद में से क्या ग्लोबलाइजेशन की कहानियाँ हैं वो थोड़ी आपके सामने पेश करना चाहूँगा। इन सबको तो पता है, पहले रामलाल परिख भाई, वो भी लोकल और ग्लोबल थे। अगर हम ये फंक्शन विद्यापीठ में करते तो पहले आप गेस्ट हाउस में आते, और गेस्ट हाउस में आपको दाल वड़ा और चाय मिलती और भजिया, और बड़ा अच्छा दाल वड़ा और भजिया और मसाले वाली चाय मिलती है वहाँ। और उसमें रामलाल परिख दुनिया के बड़े से बड़े आदमियों को बैठा के अहमदाबाद की बात करते थे, हंगर प्रोजेक्ट जिसमें FAO के बड़े से बड़े एक्सपर्ट्स आए, नॉन वायलेंस की बातें जिसमें नॉन वायलेंस के बड़े बड़े वैज्ञानिक और एक्सपर्ट्स वहाँ आए, कुछ जो हम स्टूडेंट्स थे वॉर्टन में, तो पहला सिट इन यूनिवर्सिटी ऑफ कैलिफोर्निया में नहीं था, इट वॉज इन द यूनिवर्सिटी ऑफ पेंसिल्वेनिया,
which is the oldest of the IVs. और ऐसे लोगों के साथ वो टक्कर खाते थे तो आप आए आपका आभार विद्यापीठ अनामिक यहाँ बैठे हैं वाइस चांसलर और खिमानी साहब और फ्रेंड्स वो लोकल भी है और ग्लोबल भी है और जैसे आपने कहा उसको बहुत टाइम तक लोग मानते नहीं थे अनामिक आई थिंक यूनिवर्सिटी इट बिकेम इन 1961 जब मैं आया था तब उस समय ये बन रही थी इट वॉज नॉट रियली अ यूनिवर्सिटी इवन देन और जब अगर ये पूरी यूनिवर्सिटी बन जाएगी तो फिर हमको वाइस चांसलर चुनने में भी ज़्यादा मुश्किल नहीं होगी क्योंकि यूनिवर्सिटी ये कभी भी नहीं बनेगी इट विल ऑलवेज कैरी दैट कैरेक्टर ऑफ गांधी जी दैट एजुकेशन इज अ पार्ट ऑफ कल्चर सो रामलाल भाई के सब फ्रेंड्स यहाँ हैं आई एम हिज फ्रेंड सो इट इज़ वेरी गुड दैट एट लीस्ट वंस अ ईयर वी रिमेंबर रामलाल भाई अहमदाबाद शहर लोकल भी है और ग्लोबल भी है जब मैं पीएचडी कर रहा था तो अरविंद फ्रेंड जिन्होंने मनी की हिस्ट्री लिखी थी उन्होंने बताया दैट द ओरिजिन ऑफ प्लास्टिक मनी गोज बैक टू द हुंडीज विच द शेट्स of a place called Ahmedabad had signed with the merchant princes of Vienna. और अभी भी जब आप वियना के वो चार म्यूजियम्स में जाएं आप ज़रूर गए होंगे तो वो हुंडियाँ वहाँ हैं गुजराती में भी लिखी गई हैं और इटालियन में भी तो आपका जो प्लास्टिक मनी है इट गोज़ बैक टू अहमदाबाद and its traditions. और मैं आपको ये एश्योरेंस देना चाहता हूँ कि हम इस बात को भूलते नहीं हैं आप दिल्ली में डीमोनेटाइजेशन कर देते हैं तो हमारे लोग यहाँ बड़ी जल्दी रिएक्ट करते हैं उसके लिए आपको पता नहीं यहाँ एक मेरा दोस्त है उसने कहा सर मैंने सब सेट कर दिया है हमने सेट कर दिया सर आप अपनी दुनिया में रहे हम अपनी दुनिया में रहेंगे इसीलिए मैं 18 साल दिल्ली रहा लेकिन मैंने दिल्ली में कभी नौकरी परमानेंट नहीं की हमेशा अपनी प्रोफेसरशिप से एचएम पटेल से लीव लेके गया और वापस आ गया उन्होंने कहा नहीं तुमने प्लान बनाया है एडवाइज़र यू स्टे बैक फूड सर्वर ना आई गो बैक टू माई प्रोफेसरशिप Even when I was Vice Chancellor at GNU, तो मेरा Finance Officer was of the Revenue Service. So he said, "Sir, मैं आपकी वहाँ की service यहाँ transfer कर दूँगा, आपको pension मिल जाएगी." मैंने बोला, "अच्छा?" तो he said, "Sir, आप वहाँ से resign कर दो." मैंने कहा, "Aunty, ये तो नहीं होगा मेरे से." तो सर, फिर pension कैसे मिलेगी? I can hand carry your file and get you pension. तो मैंने जाके शाम को अपनी Mrs. मेरी Mrs. गुजरात से हैं, उनसे कहा कि देखिए NTA कहता है उस ज़माने में हमारी इंस्टीट्यूट में खाली प्रोविडेंट फंड था और ये वो कहता है ये प्रोविडेंट फंड शिफ्ट करा के पेंशन दिलवा देंगे तो शी वॉज कल्चर्ड इनफ टू से के अगर आपको नहीं करना तो वी डोंट वांट इट बट अहमदाबाद इज़ अ लकी यू नो हमारी गुजरात गवर्नमेंट ने भी प्रोविडेंट फंड को पेंशन में कन्वर्ट कर दिया सो आई गेट ऑलमोस्ट द सेम पेंशन दैट यू गेट एम्बेसडर In the worst of times, Ahmedabad, rooted locally, has reacted globally. And the best of times, its local strengths have got global
फुटप्रिंट्स। 2002 में स्ट्रोब टॉलबर्ट यहाँ आए थे, वो अमेरिका के एम्बेसडर रह चुके थे और ब्रुकिंग्स के चेयरमैन है, एज यू नो। तो उन्होंने कहा कि यहाँ नहीं आए थे, उन्होंने दिल्ली में सेमिनार हुआ, मुझे भी बुलाया गया, पता नहीं क्यों, आपकी सर्विस के एक ऑफिसर थे, उन्होंने मुझे बुलाया, यूज़ टू बी एम्बेसडर इन फ्रांस, कोई एक आध अहमदाबाद की भी ज़रूरत पड़ गई उनको। तो उन्होंने कहा कि हम यहाँ पर एक प्रोजेक्ट करेंगे। सो फॉरेन सर्विस कॉलीग सेड, डॉक्टर अलग साहब, व्हाट डू यू से? आई सेड, नो, वी विल फाइट आवर बैटल्स इन अहमदाबाद। और इट इज़ बिकॉज ऑफ दीज गांधीयंस हियर कि जब अहमदाबाद जल रहा था तब भी एक आश्रम से दो गांधीवादी लोग थे जो अनफॉर्चुनेटली लास्ट ईयर दे डाइड, उन्होंने 80 लोगों को बुलाया था जिसमें से 75 लोग आए, पुलिस प्रोटेक्शन नहीं मिली थी, लेकिन जब वो साबरमती आश्रम पे ख़त्म हुआ और विद्यापीठ से बहुत सारे लोगों ने ज्वाइन किया रास्ते में, तो 5000 लोग थे और हमने वहाँ एक स्टेटमेंट ड्राफ्ट की थी जो दुर्भाग्यवश मेरे नाम पर गई कि फॉर्मर मिनिस्टर और व्हाटएवर, और वो दुनिया की हर एक अखबार में गई, न्यूयॉर्क टाइम्स में, हेरल्ड ट्रिब्यून में, अहमदाबाद यर्न्स फॉर पीस। और दूसरे दिन आवर चीफ मिनिस्टर देन और मुरारी बापू ने भी वही मीटिंग की। So we have the strength to face up to our problems, both local and global. मुझे याद है उसके कुछ दिन बाद I went to the city, तो माणिक चौक में गए, so there is a साबूवाला there, कोई साबूवाला होगा, उसने साबुन की दुकान खोली, अब वहाँ 5 साबूवाले थे, they must have, so उसने दुकान खोल रखी थी, so I asked him, अरे तुमने दुकान क्यों खोली? बोले, नहीं सर, मैं तो सुबह आता हूँ और शाम को मुझे 1000 रुपये मिल जाते हैं। तो उन्होंने बोले, जला देंगे तो फिर क्या करो, क्योंकि एक साबू वाले की दुकान जला दी गई थी। He said, सर फिर खोल दूंगा। There is the ultimate fighting spirit. टेक्सटाइल्स और बड़ी बड़ी टेक्सटाइल फैक्ट्रीज तो आप जानते ही हैं, दी ओरिजिनल टेक्सटाइल इंडस्ट्री एंड इट्स रिलेशनशिप विद द फ्रीडम मूवमेंट, द अहमदाबाद एजुकेशन सोसाइटी, गांधी जी का द टेक्सटाइल लेबर एसोसिएशन, ऑल ऑफ दैट इज हिस्ट्री। बट वेन जब वो इंडस्ट्री ख़त्म हुई तो अहमदाबाद डेवलप्ड द होल बिजनेस ऑफ an artisan reaction, और जो नया fashion trade का culture है, there is a lot of good research done, including in the Sardar Patel Institute, diamond polishing, textiles, it gets back to the intrinsic abilities of this city to be global, and whatever you say, फैशन गारमेंट्स में इट इज़ इंडीड ए ग्लोबल सेंटर, एंड अराउंड दिस यू डेवलप क्लस्टर्स। सेप्ट एजुकेशन की बात विद्यापीठ में हमने की, सेप्ट जब शुरू हुआ था तो 3 पागल लोग थे, एक का नाम बालकृष्ण दोषी, एक अमेरिकन था जो हिंदुस्तानी बन गया क्रिस्टोफर बेनिंजर, और एक मैं था, और हम लोग बैठ के दोषी के घर पे मसाला चाय पी रहे थे, और ये सोचा गया कि यार ये जो हम बातें करते हैं आर्किटेक्चर की, बेनिंजर सिटीज़ की प्लान करता है, दोषी ड्रीम करता है, यहाँ शांति होगी, यहाँ भगवान मिलेगा,
एक पेड़ के पास में. आई टोल्ड हिम वंस, जोशी तू पागल है, वी आर ए वेरी वायलेंट पीपल. नहीं नहीं योगिंदर, तेरे को समझ में नहीं आएगा ये, यू आर एन इकोनॉमिस्ट. और मैं कि नहीं, सब में इकोनॉमिक्स भी हम डालेंगे. और लोगों ने हमारा मजाक उड़ाया. Everybody wants to go to the All India School of Planning. They want to go to Kharagpur. That is where the degrees are. और हम वहाँ पढ़ाते थे. डोशी बाहर अपनी वो करता था. स्कूल ऑफ आर्किटेक्चर में इतनी जगह नहीं थी कि हमको स्टूडियो भी दें, तो हम लोग वहाँ लॉन में बैठ के पढ़ाते थे. ये बच्चे जो अभी इतने बड़े बड़े प्लानर्स बने हैं, पहला बैच उसका, दे विल टेल यू कि कैसे वो था. और वही स्कूल जो है नाउ, इट इज़ अ ग्लोबल स्कूल. इट वॉज अ लोकल स्कूल, इट बिकेम अ ग्लोबल स्कूल. सो मेरे कहने का मतलब ये है कि मैं ये नहीं कह रहा कि हम सब दूध में धोए हुए हैं. तभी आई स्टार्टेड विद द राइट्स, विच इज़ आवर आवर ऑफ शेम इफ यू लाइक. बट आई थिंक हमारे अंदर वो स्ट्रेंथ है कि हम अपने लोकल कल्चर को ग्लोबली भी देख सकें. और मैं मानता हूँ कि जो नई टेक्नोलॉजी, जिसकी बात आपने भी की और बड़ी अच्छी तरह की आपने, और मैं उसके बारे में कुछ बोलना चाहता था, लेकिन अब मैं ये सोचता हूँ कि ये बोलने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि आपने उसको इतनी अच्छी तरह बताया. लेकिन अगर हम इस पाथ पर रहे, और मैं ये नहीं कहता कि हमारे वहाँ कॉन्फ्लिक्ट नहीं होगा, कॉन्फ्लिक्ट तो होगा, लेकिन मैं जान उम्मीद मुझे यही है कि हमारी ऐसी संस्थाएं होंगी जो उस कॉन्फ्लिक्ट को एब्जॉर्ब कर पाएंगी और जो इतिहास के जो लेसन्स हैं उनको लेके आगे बढ़ेंगी. तो अगर ये होगा तो अहमदाबाद कैन ट्रूली बी ए ग्लोबल मेट्रोपोलिस बिकॉज इट विल बी ए लोकल सिटी विच इज़ प्रोजेक्टिंग इट्स इमेज आउटसाइड. और नहीं करेंगे तो हिस्ट्री इज, जैसे आप बता रहे थे, इट इज़ नॉट वेरी काइंड टू दोज हु फेल, दे गो इन द डस्टबिन ऑफ हिस्ट्री. तो मुझे ये उम्मीद है कि वी विल नॉट गो इन टू द डस्टबिन ऑफ हिस्ट्री, बट वी विल शो द वे फॉर द लोकल एंड द ग्लोबल. एंड थैंक यू एम्बेसडर वर्मा फॉर गिविंग अस दैट मैसेज इन अ कॉस्मिक historical sense, civilizational sense. I'm sure it encourages each one of us कि आपका जो message है, जिस हद तक हो सके हम अपने शहर में भी उसको internalize करें. Thank you and Jai Hind. I wanted, would it be all right for two or three of my friends to ask you a question? ये normally तो नहीं होता ऐसे lectures में, बट एम्बेसडर वर्मा इज एग्री नाउ, मे बी अप टू थ्री. और देखिए, स्पीच मत दीजिएगा, मैं आपको रोक दूंगा. मैं मास्टर हूँ तो मुझे आदत है, अगर लोग है तो सीधा साधा सवाल कोई है तो आप वर्मा साहब से पूछिए. रोज़ रोज़ पवन वर्मा अहमदाबाद नहीं आते, बींग एन अहमदाबादी मैं उसका ज़रा फ़ायदा उठाना चाहता हूँ. यस क्वेश्चन हिम. That's a good question. Yeah, that question is there. नहीं, मैं नहीं समझता कि हर मायने में संस्कृति धर्म के ही परिपेक्ष में. अगर एक भाषा लुप्त हो जाए, यूनेस्को के डायरेक्टर जनरल मुझे मिले थे कुछ साल पहले, वो कहने लगे वो वेस्ट अफ्रीका से थे. वो कहने लगे कि वेस्ट अफ्रीका की एक भाषा है योरुबा,
4.5 crore लोग उसको बोलते थे और धीरे धीरे अब सब फ्रेंच बोलने लगे. तो भाषा केवल एक कम्युनिकेशंस का जरिया नहीं है, भाषा में तो सोई हुई है हमारी सांस्कृतिक विरासतें, चाहे वो लोरी हो, चाहे वो इतिहास की खुलती हुई खिड़की हो, चाहे वो कहानियां हो. एक शेर है मुनीस रजा का, ये गलियां मेरा बचपन यहां से गुजरा है, कहानियां जो सुनी थी यहां पे सोती हैं. तो भाषाओं में तो निहित एक दुनिया है, वो धर्म से ही केवल परिभाषित नहीं हो सकती. और मैं और भी बड़े उदाहरण दे सकता हूं आपको, पर ये भी आपकी बात सच है कि ये समझना कि संस्कृति और धर्म के बीच में कोई अंतर विरोध है, वो भी एक संकीर्ण सोच है. यहां खत्म करता हूं. The young lady there, second question. I really appreciated your lecture considering the kind of exposure that you've had. My question is that there is something to be said about the positive forces of globalization also. The fact that the idea of individualism and creative thought process that West focuses on so vehemently has also done a lot of good to the people, and that has to be, spoken about. What a lot of creativity that our ancestors have now produced. Question. Yeah. Yes, yes. That's a good point. A lot of creativity that has been produced has been because of the individual nature of thought process that perhaps must have been prevalent at that time. Last sentence. Since our culture focuses so much on the community as a force of thought process or ideas, what do you think can revive the individual nature of thought that Indian civilization has had? I don't know, I hope I make myself clear. First of all, let me fully agree with you. Yeah. That it was not my intention whatsoever to critique globalization in its entirety. Besides, even if I critique it, there is a certain inevitability to it. Modern communication, transportational revolution, instruments for the exchange of ideas, the exponential level of exposure that each of us gets of the other today through technology. Computerization, yeah. Computerization, internet, social media, you name it. So, to that extent, and commerce and trade, globalization will happen. I am making a plea that in this process, where we must become global citizens, let us become global citizens in a better sense by retaining our identity of who we are, rather than becoming nondescriptly cosmopolitan. And I make this point because I ultimately have seen that people respect each other as part of a confident interaction. When they see somebody speaking from a position of rootedness rather than rootlessness. Now this is not a plea for barriers. It is not an argument to become xenophobic. It is not an assertion of chauvinism. It is just that somewhere within me, I have a big problem of the culturally adrift. When I wrote my first book, sir, if I may share, my answer is too long, you can shut. I wrote my first book as a biography of Mirza Ghalib. It's gone into, I don't know, 50 editions. It was a Penguin paper book called Ghalib, the Man, the Time. It won the Sahitya Academy Award. The point I'm making is that I too went to St. Columbus, St. Xavier, St. Stephen's. I could have been a saint. And one of the aspects of this education was that I was institutionally adrift from both the languages I could have known, which are Sanskrit and Hindustani or Hindi. But when the book I write that I'm a cultural orphan, I'm compelled to go to my own sources
through the intermediary intervention of English. It's a lacuna. It should be corrected. I should know English, but I should not be a linguistic half-caste. Na to apni bhasha jante hain achhi tarah, aur na hi kabhi angrezi bol sakte hain unki tarah. Sir, Atal ji ne kaha tha ek dafe, Atal Bihari Vajpayee, unhone kaha tha ki it is a myth that the Britishers left India as a result of the freedom movement. They left because they could not bear anymore the massacre of the English language. Chale gaye. So, for a country, I'm just giving you one example. For a country which prides itself on its linguistic sophistication, 24 languages, each with their corpus of literature, a written script, all of sub-Saharan Africa, and I don't say this in any form, for any less respect I have. All of sub-Saharan Africa is one language with a written script. And here are 24 languages with written scripts with a corpus of literature dating back 2,000 years, finally being condemned to speak English and thinking that it is the national language. There is something wrong here. On this side, there is a lady here. The last question. I'm sorry, my friend, but... In continuation of what you said, and remembering what Adaraniya Ramlal Bhai used to believe, I have a question. I just continue what you said. That is, we are rootless. We have become rootless because of English. And I have taught English myself all my life, and still I stand for Hindi and Indian languages. And I have been trying very hard to resolve the issue of linguistic problem that we have. So what are your views on that? Thank you. If I had any choice, I think your question is very relevant. If I had any choice, and if I had been born in that one, I would have set up, like the IITs which came up later, a first class institute for translations. Such brilliant writing is today held hostage to the fact that people outside Malayalam or Kannada or Bengali, or they don't get to read it. And what is our strength has become our weakness. And JNU is that it you don't like. So when I translate Gulzarsa, for instance, I am just trying to put a certain poetry for which I have great respect to a larger audience, so that somebody who does not understand Hindustan, although all translations are inadequate, it's like transferring perfume from one bottle to another. Kuch bhi kijiye, thodi to fragrance jayegi. But we'll be cautious also. So I am trying to bring it to a reader within India, forget those who read in English, to somebody who doesn't Tamil, who doesn't understand his Hindustan, and so on and so forth. So I believe it's a strength. We should have excellent translations. We should make our languages accessible to each other. And if I have ever a chance, I'll do that. For the young lady, most of the serious literature and economics shows that global technologies always have a local. बहुत शुक्रिया भरत साहब फॉर कंडक्टिंग दिस क्वेश्चन एंड आंसर एंड गिविंग योर प्रेसिडेंशियल एड्रेस. मैं अभी भारतीय समुदाय शिक्षण संघ के चेयरमैन श्री विजय द्विवेदी साहब को अपना वक्तव्य ब्रीफ देने के लिए विनती करूंगा. आदरणीय श्री वर्मा जी, Dr. Alan Bhardwaj, and friends. We had a very good dialogue with Varmaji. And the presentation which he has made, I should say, is borrowed perfect in the sense that the real idea of globalizing Indian culture that I have been thoroughly duplicated before. He has had a full justice. But from all that he said, there is one thing which I feel, that culture is a very vast thing, not only within India,
but even better countries. And the main two aspects is synchronization of culture. And the second thing is synchronization of culture. We have culture, but we have still very big idea of the culture of different countries. And how do they match with us? What is Indian influence on other cultures and vice versa? These are some of the things which we learn to analyze. That's what I see. And from this angle also, Varmaji has made some attempt to say in his own talk. Not only that, but one aspect which he has added is spiritualizing culture. He mentioned about Adi Shankaracharya, the book which he is writing. And these are the stalwarts who have really spiritualized our culture. And that has a tremendous influence on our culture. At the same time, its effect on the other culture also. I think beyond this, I don't have to take you more time. And I thank Varmaji, Alaksa, and everything for the beautiful evening. Thank you. मैं ज़्यादा टाइम नहीं लूँगी लेकिन बहुत बहुत आभारी हूँ गौरवजी आपके कि बहुत अच्छी बात आपने की और सबको एक सवाल जो आपने सबके सामने रखा है मेरे ख्याल से संस्था के लिए और काफ़ी सारी संस्थाओं के लिए यहाँ एक नेक्स्ट ईयर के सोच का एजेंडा बन जाएगा व्हाट इज़ टू कीप एंड व्हाट इज़ टू गॉन. This is something where we need to build a consensus and go ahead with that. So, मैं आपकी सच में बहुत बहुत शुक्रिया अदा करती हूँ. रामलाल भाई को इसमें याद करते हैं, आप सब लोग इसमें जुड़ते हैं और हमें अब हमारी फीलिंग्स आपके साथ शेयर करने का मौका मिलता है. ये हमारे लिए बहुत खुशी की बात है. मैं अलग से आपकी भी बहुत आभारी हूँ. वैसे वो हमारे संस्था के साथ गवर्निंग काउंसिल के मेंबर के तौर पर जुड़े हुए हैं और हमेशा जब भी मैंने कहा तब छोटे से छोटे काम के लिए हमेशा उन्होंने अपना समय लिया है. लेकिन आपने जिस ढंग से पूरे अहमदाबाद के साथ इस बात को जोड़ के बात की वो भी बहुत सराहनीय है. मैं इस समय गुजरात विद्यापीठ का भी आभार मानूंगी. गुजरात विद्यापीठ रामलाल भाई की संस्था है और ये सारे प्रोग्राम में गुजरात विद्यापीठ इतनी जुड़ी रहती है जितना भारतीय समुदाय शिक्षण संघ. मैं एएमए के स्टाफ की भी आभारी हूँ कि उन्होंने हमेशा हमें ये प्रोग्राम आयोजित करने में बहुत ही मदद की है और ऑलमोस्ट ये हमें अपना घर लगने लगा है इतना हमारा उनके साथ रहा है. मिस्टर नायक ऑलवेज टेक्स केयर फॉर एवरी स्मॉल थिंग तो मैं उनका भी बहुत बहुत आभार मानती हूँ. और आप सब लोग जो यहाँ पे आते हैं हमारे आमंत्रण पे और ये क्या कहेंगे कि ये चर्चा में शरीक होते हैं इसलिए आप सब के लिए मैं बहुत बहुत आभारी हूँ. थैंक यू वेरी मच. हम लोग राष्ट्रगीत गा के ये प्रोग्राम को पूरा जनगण मन अधिनायक जय हे भारत वाक्य विधाता. पंजाब सिंध गुजरात मराठा द्राविड उत्कल बंगा विंध्य हिमाचल यमुना गंगा उच्चल जलधि तरंगा तव शुभ नामे जागे तव शुभ